आजकल का वेदर सबको इफ़ेक्ट कर रहा है। पेशेंट रोज़ आके बोल रहे हैं, डॉक्टर मेरे बॉडी एक हो रहा है, हल्का-सा फ़ीवर लग रहा है या सर्दी-ज़ुकाम आ रहा है। एक्चुअल में ये एक कॉमन वायरल इन्फेक्शन के सिम्पटम्स हैं, जैसे माइल्ड फ़ीवर आना, बॉडी एक होना या कोल्ड एंड कफ होना। चलिए जानते हैं कि इनकी होम्योपैथिक मेडिसिन क्या-क्या होती हैं। नाट्रोम्यूर 30, एकोनाइट 30 एंड मर्कसॉल 30। ये सारी मेडिसिन आप मिक्स करके दिन में 3 बार 3 से 4 बूंद आप लें, 15 दिन के लिए आपको फ़ायदा मिलेगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें।